صدر اسلام کے بعد عربی و فارسی میں تنقیدی میلانات، تعارف و تمہید۔ عہد جاہلی میں شاعری کی روایت تو کئی صدیوں پر محیط ہے، لیکن تحریر کی روایت قائم نہ ہونے کے باعث اس کا بیشتر حصہ ضائع ہو گیا۔ قبائلی سطح پر شعرا میں چشمکیں ہوا کرتی تھیں، مختلف بازاروں میلوں میں شعری مقابلہ آرائی کی تقریب ان ادوار کی تہذیبی زندگی کا ایک اہم حصہ تھی۔ مقابلے میں سبقت لے جانے والے شعرا کو اعزاز و اکرام سے نوازا جاتا تھا۔ ظاہر ہے کچھ ایسے امور لازماً ہوں گے جن کی بنیاد پر اشعر الناس یعنی سب سے بہتر شاعر کے بارے میں فیصلہ کیا جاتا تھا۔ چشمکوں میں بھی زبان و بیان کے مسائل زیر بحث آتے ہوں گے، لیکن ابھی تنقید نے باضابطہ اصولی حیثیت اختیار نہیں کی تھی۔ تنقید محض تنقیدی اشعاروں تک محدود تھی، لیکن صدر اسلام کے بعد عہد اموی میں بھی تنقیدی اشعارے محض باہمی بحث و تکرار سے اخذ کیے جا سکتے ہیں۔ تنقید کو مضبوط بنیادیں عہد عباسی میں ملتی ہیں۔ علوم بلاغت کی معیار بندی ہوتی ہے، شخصیت اور ماحول کے اثرات کو تسلیم کیا جاتا ہے، عروض و قافیہ کے علاوہ لفظ و معنی کے ربط پر خصوصی توجہ دی جاتی ہے۔ قدامہ بن جعفر، ابن قتیبہ، ابن رشیق جیسے علماء کے بعد 8ویں صدی ہجری تک تنقید ایک سرگرم شعبہ ادب کے طور پر اپنا اثر دکھاتی رہی۔ فارسی تنقید نے بھی انہی مباحث پر اپنی بنیاد رکھی جنہیں عہد عباسی میں خاص اہمیت حاصل تھی، جیسے علم بلاغت و بدیع کے مسائل، وزن و قافیہ کا مسئلہ، لفظ و معنی میں ترجیح کا مسئلہ، شاعری میں اخلاق کا مسئلہ وغیرہ۔ سبق کا مقصد: طلبہ اس سے قبل عرب، عہد قدیم کے ادب، تنقید کی صورتحال سے واقف ہو چکے ہیں۔ ان کے لیے صدر اسلام کے بعد اور خصوصاً عہد عباسی کی تنقید اور فارسی تنقید کے بنیادی مباحث کا علم بھی ضروری ہے۔ اردو تنقید کی یہی بنیادیں ہیں۔ درج ذیل امور کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کے بعد ان کے لیے اردو تنقید کے آغاز و ارتقاء کی تاریخ کو سمجھنا آسان ہوگا۔ صدر اسلام کے بعد تنقیدی رویے، عہد اموی میں معیار نقد، عہد عباسی میں تنقید، فارسی تنقید کی روایت۔ صدر اسلام کے بعد تنقیدی رویے: ڈاکٹر عبدالعلیم ندوی کے مطابق اسلامی زمانہ کے بھی دو دور ہیں۔ پہلا دور صدر اسلام، یہ دور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت سے شروع ہو کر آخری خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور تک رہتا ہے۔ دوسرا دور عہد بنی امیہ، یہ دور حضرت معاویہ کی خلافت سے شروع ہو کر عباسی سلطنت کے قیام تک رہتا ہے۔ عہد جاہلی کی شاعری کسی مذہبی اور اخلاقی اصول کی پابند نہیں تھی۔ اس کے مضامین میں شراب و شباب، ہجر و وصال، حسن و عشق کی کیفیات، خود ستائی، قومی افتخار کے جذبوں، طنز و تاریخ کے پہلوؤں نے حاوی رجحان کی حیثیت اختیار کر لی تھی۔ عورت کے ایک ایک عزم اور اس کی ایک ایک ادا کو لطیف انداز میں بیان کرنے اور فحش گوئی میں کمال دکھانے کی ایک رسم سی قائم ہو گئی تھی۔ تہذیبی طور پر ذہنوں کو جلاکاری نہ ہونے کی صورت میں فلسفہ و فکر کی روایت بھی قائم نہیں ہو سکی۔ قادر الکلامی زبان و بیان میں نمود و نمائش اور تراش و خراش کی صورتیں معنی آفرینی، گہرے نیز متنوع متفکرانہ خیالات کا بدل نہیں ہو سکتی تھیں۔ اسلام ایک مہذب اور منظم معاشرے کا تصور لے کر آیا تھا۔ ذہن سازی اور کردار سازی کے لیے اس کے پاس قرآن کریم کی صورت میں ایک پورا دستور العمل موجود تھا۔ معاشرے میں بد کلامی، فحش کلامی، یاوا گوئی، بے جا طنز و حجب، فخر و مباح، خود ستائی، تعلی کی کوئی گنجائش ہی نہیں تھی۔ شاعروں کی آزادہ روی اور کس بیانی کو قرآنی احکام کے روح سے مضموم ٹھہرایا گیا، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی شاعری کو پسند بھی کیا جو حکمت اور دانائی کی مظہر تھی، جس کا خمیر گہری فکر اور بلیغ محسوسات کے خمیر سے اٹھا ہو۔
और जो इंसानों को गौर व फिक्र की दावत देती हो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमराउल कैस को बुलंद मर्तबा शायर करार देते हुए उसे शायरों को जहन्नम की तरफ ले जाने वाला कहा। गोया हुजूर ने इमराउल कैस को शेरी फन के एतबार से तो बुलंद दर्जा दिया है, लेकिन हिकमत व दानाई और हक व सदाकत के मजामीन के बजाय गैर अखलाकी फहश मुबतजल अनासर की फरावानी के बायस उसे जहन्नम रसीद भी ठहराया है। सदर इस्लाम से कबल और बाद के शोरा में हसान बिन साबित का मर्तबा सबसे बुलंद है, जिनका शुमार हुजूर के मुकर्रबीन ख़ास में होता है। उनकी शायरी बिलखसूस सदर इस्लाम के बाद की शायरी ज़बान व बयान के लिहाज से असर आफरीनी, पाकीज़ा जज्बात, हकीकी महसूसात और रूह इस्लामी के इकतबास से अपने माना का तायुन करती है, और यही वो कदरें हैं जिनकी बुनियाद पर इस्लामी शायरी के मेयार मुकर्रर हुए। सदर इस्लाम के फौरी बाद भी इन्हें मौजू सुखन बनाया जाता रहा, लेकिन चूंकि शायरी के असर का मसला बुनियादी था और दूसरी चीज़ों को भी इसी से मुतालिक करके देखा गया, इसलिए शायरी के फ़न के दूसरे मजबरात तखयल वजदान के अमल, जज्बाती और ज़ाती तजर्बों, इंसानी जहन के तफाउल, लिसान व फ़न की रवायत के गैर महसूस अमल जैसे उमूमन खारिज अज़ बहस रहे। कुरान करीम और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शायरी के फ़न और मेयार का कोई बाज़ाब्ता लाए अमल मुहैया नहीं किया था, क्योंकि उनके मकासिद का दायरा इतना बसीत और मतनव्वे इंसानी मसाइल को मुहित था कि शायरी की बहस महज एक ज़ैली सी चीज़ की हैसियत रखती थी। अहदे उमवी में मेयारे नक़्त। अरब तारीख का ये दौर कई एतबार से इनकलाब अंगेज समझा जाता है। दूसरी सदी हिजरी से कुछ पहले ही बनु उमैया की हुकूमत कायम हो गई थी, जिसकी हदें शाम और इराक से यमन तक फैली हुई थीं। वो निज़ाम इस्लामी जो जमहूर का अपना एक ख़ास तसव्वुर रखता था और इजमा की जिसमें ख़ास अहमियत थी, महज ख्वाब व ख्याल की नज़र हो गया। मुआविया ही ने सबसे पहले हिजाज की मरकजियत को नुकसान पहुंचाया, जिसके पीछे बाद सियासी वजूहात थीं। मुआविया से ज़्यादा उनके जानशीनों ने सियासत को हथियार बनाया और ख़ानदान नबवी तक की जड़ें काटने से गुरेज नहीं किया। खिलाफत जो बराए नाम थी शहनशाहियत में बदल जाती है, जिसका दूसरा नाम मुतलकुल अनानियत है। अहद उमवी में दौलत की अफराद थी, अहल हिजाज गफलत के नशे में शरशार हैं, इसलिए उन्हें भी मालो दौलत से नवाजा जाता है। बनी उमैया के दरबार मदह सराओं का मरकज़ बन जाते हैं। हिजाज दीनवी तालीम का मरकज़ था। करीब व दूर के इलाकों से लोगों के जत्थे इस्लाम को समझने के लिए यहाँ आते थे। तबलीग का काम उरूज पर था। दूसरी तरफ शराब व शबाब, रक़्स व सुरूर की महफिलें आबाद थीं। पहली सदी हिजरी के अव्वलीन निसफ हिस्सा के बाद अरब फिर वही अरब हो गए थे जिनको अपने आबाव अजदाद की सुन्नत और रसूल की सुन्नत से ज़्यादा अजीज़ थी। शोरा मुख्तलिफ मसालिक के नुमाइंदा थे, एक दूसरों की गलतियों की निशानदही करते, एक दूसरों की मजम्मत करते। हजवों में एक दूसरे की पगड़ियाँ उछाली जाती, मजाक उड़ाया जाता, तंजो तारीफ की जाती। इस तरह वो जज्बात जिनके इजहार के लिए इस्लाम ने ममनू ठहराया था, उसकी परवाह किए बगैर अय्याम जाहिलियत की आज़ादाना रविश को इख्तियार किया जाने लगा। इस माहौल में मासराना चश्मकों को भी फ़रोग मिला, जिसका एक रोशन पहलू ये है कि तनकीद के लिए फ़िज़ा साजगार होने लगी। अहल हिजाज को पहले की तरह अब भी मेयारी ज़बान और सुखन फहमी में एतबार का दर्जा हासिल था। अहद अवमी में उजाज खालिद बिन सफवान और इबन अतीक जैसे सुखन शनास अय्याम जाहिलियत में जिस तरह उम्म जुंदुब जैसी सुखन संज और सुखन फहम खवातीन मौजूद थीं। इसी रिवायत का हिया अहद अवमी में सैदा सकीना, आयशा बिनत तलहा, अकीला बिनत आकिल बिन अबी तालिब के ज़रिए अमल में आता है। सैयदा सकीना और इबन अतीक हिजाज की नुमाइंदगी करते हैं। दोनों ही तनकीद का गहरा शऊर रखते हैं। बाद के नज़रिया साजों ने भी इबन अतीक को ही इज़्ज़त के साथ याद किया है।
इस अहद में भी मुंतशिर शक्ल में तनकीदी ख्यालात से साबका पड़ता है। ज़बान व बयान की बारीकियों, लफ्ज़ माना के रब्त, इंतखाबी अल्फाज और उनके हुस्न इस्तेमाल के अलावा शेर की तासीर और जज्बो एहसास की सदाकत पर ख़ास तवज्जो दी गई। इन मसाइल को भी बहस का मौजू बनाया गया जिनका ताल्लुक सरफ़ नव लुगात और उरूज़ की बारीकियों से था, लेकिन किसी ख़ास उसूल नक़्त के तहत उन्हें निज़ाम फ़न का दर्जा नहीं दिया गया। इब्ने अतीक ही एक ऐसा नाम है जिसकी गैर मामूली तनकीदी जूदत व ज़कावत एतबार का दर्जा रखती है और उस अहद की शायरी के मिजाज को समझने में हमारी रहनुमाई करती है। अहदे अब्बासी में तनकीद। अहदे अब्बासी के भी दो दौर हैं। पहला दौर तरक्की और उरूज का ज़माना, दूसरा दौर तवायफुल मुलुकी का ज़माना। हर ज़बान व अदब की तारीख में बाज़ अदवार महज इस बिना पर यादगार कहलाते हैं कि उनमें इल्म व अदब और तसनीफ व तालीफ में तरक्की की रफ़्तार दूसरे अदवार के मुकाबले में तेज़ तर होती है। कोई दौर महज किसी एक बड़े शायर की वजह से दूसरे अदवार से सबकत ले जाता है और किसी दौर में एक से ज़्यादा बड़े अदीबों के वाक़े होने से उसे अहदे ज़र्री से मौसूम किया जाता है। हर दौर की तरक्की व ज़वाल की पुश्त पर कुछ तारीख़ी, तहज़ीबी और माशी असबाब ज़रूर होते हैं। जब माजी की रवायतों में ज़िंदा रहने की सफ़ा मौजूद होने लगती है तो वही वक्त कुछ नई तवानाइयों के अंकुर फूटने का वक्त भी होता है। कभी ये सूरतें किसी बुहरानी दौर में वाक़ होती हैं, जैसे हमारे यहाँ 19वीं सदी के निसफ आखिर का अहद था, या बेहद अमन व अमान के ज़माने में ऐसा होता है, जैसे अरबी अदबियात की तारीख में अहदे अब्बासी को एक सुनहरे दौर से ताबीर किया जाता है। अहदे अब्बासी का पहला दौर हमाजहत तरक्की से इबारत है। तरक्की महज हाल को कोई नया नाम देने के साथ मशरूत नहीं है, बल्कि माजी को कोई नया नाम देना भी ऐसे वक्तों में ज़रूरी होता है। ऐसे वक्तों में इंतशार में वहदत की जस्तजू और एक नई शिराजा बंदी और गुज़श्ता ख्वाबों को एक नई ताबीर मुहैया करने के अमल भी निस्बतन तेज़तर हो जाता है। अहदे अब्बासी में बिलुमूम खुलफाए वक्त साहिब ज़ौक और उलूम व फ़नून से रग़बत रखते थे। शायरी उस कल्चर की एक अहम तरीन कदर का नाम था। अरबी शायरी का वो अजीम वरसा जो अपनी बेशतर सूरत में याददाश्तों की पनाह में था, उसके बारे में ये यकीन से नहीं कहा जा सकता कि इसमें कितना सही है और कितना इलहाकी और तहरीफ शुदा है। बाज़ हज़रात ने अपने तौर पर कुछ निजी उसूलों की बुनियाद पर बयाज़ें तैयार की, तदवीन कलाम में मुख्तलिफ़ रायों से मदद ली, माजी करीब व बईद के शेरी असासे की छान पटक और तकदीम व ताखीर को महज मरहूज़ रखा और उसके बिखरे हुए मवाद में से काम की चीज़ें बरामद करके उन्हें यकजा करने की कोशिश की। इंतखाबे कलाम में उमूमन ज़ाती पसंद व नापसंद, रावी और तस्करा नगार का ज़ौक़ शेरी ही उनके लिए रहनुमा उसूल था, लेकिन इंतखाबे कलाम में ख़ास ज़ाती पसंद की बुनियाद पर किया गया हो वो इंतखाब करने वाले के ज़ौक़ सुखन और मैलान नक़्त का गम्माज़ होता है। इन बयाज़ों में अलमुफ़ज़्ज़ल अज़्ज़बी की अलमुफ़ज़्ज़लियात जो 126 कसायद पर मुश्तमल है, अब्दुल मलिक अलअसमी की अलअस्मईयात में 77 कसीदे शामिल हैं, अबू ज़ैद अलकुरशी की जमहरतो अशारिल अरब भी इसी सिलसिले की एक कड़ी है। ज़बान व बयान और मानवी महासिन की बुनियाद पर अलकुरशी ने इंतखाबे कलाम की सही की है, लेकिन सही और गलत के फ़ैसले में उसने न तो ज़्यादा गौर व फिक्र से काम लिया और न ही तहकीकी काविश जिस सब्र व जस्तजू का तकाजा करती है उसे कोई अहमियत दी। मोहम्मद बिन सलाम अलजमाही मतनी तनकीद में तनकीद की तरफ पहली बाकायदा मिसाल मोहम्मद बिन सलाम अलजमाही ने कायम की। वो महज रवादार नहीं था बल्कि तनकीदी बसीरत भी रखता था। कहा जाता है कि सबसे पहले नाक़िद का लफ्ज़ उसी के यहाँ मिलता है। उसने उन रावियों और नाक़िदाना ख़यालात को यकजा करने की बाकायदा कोशिश की और उन पर अपनी राय भी दी जिनका इजहार पिछलों ने मुख्तलिफ़ अदवार में किया था, जो बिखरी हुई शक्ल में महज रवायत तसव्वुत से मुंतकिल होते हुए चले आ रहे थे। इब्ने सलाम का तरीक़ेकार इल्मी और मंतकी था,
तनकीद के अमल में जिसे बुनियादी हैसियत हासिल है, इसीलिए कहा जाता है कि उसने तनकीद को एक फ़न के तौर पर अखज़ करके उसे एक संजीदा और ज़रूरी शोबे अदब से वाबस्ता करने का एक अहम कारनामा अंजाम दिया। इब्न सलाम मतनी तनकीद से पहले मतन की छानबीन को भी ज़रूरी करार देता है, क्योंकि अरब कदीम के अदब का एक बड़ा ज़खीरा इलाक़ी है या उसमें जा बजा तहरीफ की गई उमूमन हाफ़ज़े की बुनियाद पर कलाम को जिन शोरा से मंसूब किया जाता रहा है, वो उन नस्बतों की तहकीक को भी तनकीद का लाजमी हिस्सा करार देते हैं। इब्न सुल्लाम ने तहजीबी बुनियाद पर शोरा के अदवार भी कायम किए और उनके कलाम का जायज़ा महज शेरी फ़न के तौर पर नहीं किया, बल्कि शायर की शख्सियत उसके माहौल को भी पेशे नज़र रखा। इब्न सुल्लाम ने बाकायदा उसूल हाय नक़्त तो तरतीब नहीं दिए, लेकिन जिन तनकीदी आरा को उसने मुदव्वन किया उनकी बुनियाद पर तनकीद के उसूलों का एक खाका तैयार किया जा सकता है। अहद अब्बासी में मतनी तनकीद को इब्न सुल्लाम ने एक मुस्तकम बुनियाद फराहम की, बाद के उलमा ने उसकी तौसी की और इब्न सुल्लाम को जा बजा हवाला बनाया और इक्तबास भी किया। कुतैबा ने जरीर, फरजदक और अख्तल जैसे शोरा का दिफा किया कि आला शायरी किसी ख़ास अहद के लिए मशहूर नहीं होती और ख़राब यादना शायरी के लिए भी किसी ख़ास ज़माने का तायुन नहीं किया जा सकता। शायरी का मुताला जदीद व कदीम के पैमानों की बुनियाद पर होता है, उनके महासिन शेरी की बुनियाद पर किया जाना चाहिए। इब्ने कुतैबा ने यह तसव्वुर कायम करके तख्लीकी फ़नकारों को ज़हनो ज़मीर की आज़ादी का मुज़दा दिया। दूसरे लफ्ज़ों में हर दौर के अपने कुछ मखसूस तकाज़े होते हैं और वक्त कभी यकसां सम्त रफ़्तार पर नहीं रहता, तब्दीली हर दौर का खासा होता है। जाहिज़ का ताल्लुक फ़िरका मुतज़िला से था, उसका तरीक़ेकार अक़ली और फ़लसफ़ियाना नौइयत का था। बयान व बदी और लफ्ज़ो माना में नीज़ क़ुरानी उसलूब के लिसानी तज़िये उसकी बालिग नज़री के मज़हर हैं। जाहिज़ ने उन मसाइल पर अपनी दो तसानीफ़ अल बयान व तबईन और अल हैवान में तफसील के साथ बहस की है और गुज़श्तगान की रायों मिसालों को भी अपनी दलीलों की बुनियाद बनाया। उसने वाज़ह किया कि कम से कम अल्फाज में अदायगी का मतलब, कम से कम अल्फाज में अदायगी मतलब का नाम ईजाज़ है। अल्फाज इतने कलील भी न हों कि फहम में दुश्वारी और अगलाक का अंदेशा पैदा हो जाए। बसूरत दिगर इतना वहाँ वाक़ होता है जहाँ एक मज़मून को 100 रंग से बांधने की कोशिश होती है। मुतरादिफात और मुतजाद अल्फाज और तकरार लफ्जी का तवातुर के साथ इस्तेमाल अक्सर बयान में जोर पैदा करने के लिए किया जाता है और इतनाब या तूले कलामी की यह सूरत खतीबाना कलाम में खूबी कहलाती है। जाहिज भी लफ्ज़ की कदर को ख़ास अहमियत देता है और ये भी कहता है कि हर लफ्ज़ की अपनी मानवी कदर होती है। दरहकीकत लफ्ज़ व माना की बाकायदा बहस का आगाज़ जाहिज से होता है। कलाम में शुस्तगी, बरजस्तगी और शाइस्तगी के हुस्न को कायम रखने के लिए लफ्ज़ों के इंतखाब की ख़ास अहमियत होती है। उसलूब कलाम का मिसाली तसव्वुर उसने कुरान करीम से अख़ज़ किया, जिसमें इजाज़ व बलागत की जो सिफत पिन्हा है, जाहिज़ उसे नाकाबिले उबूर कमाल से ताबीर करता है। जाहिज़ सिनत लफ्ज़ी, बंदिश अल्फाज, लफ्ज़ों की खुश तरतीबी, जुमलों की साख में खुश वज़ई को तरजीह देने के बावजूद तसन्नो तकल्लुफ का कायल नहीं। सिनत लफ्ज़ी से मुराद तकल्लुफ व तसन्नो नहीं है, बल्कि सलासत, मौजूनियत, मौसूकियत और माने की मुनासबत से बेहतर अल्फाज का इंतखाब है। जाहिज़ की नज़र में तनकीद का तसव्वुर वाज़ेह था। मोतज़ली होने के बायस वह हर मसाले को अक्ली नुक्ते नज़र से देखता है। तनकीद के अमल में भी उसका इसरार बेलौसी और मारूजियत पर है। अच्छे और बुरे कलाम की निशानदही करने का नाम तनकीद नहीं है, बल्कि नक़ाद का ख़ास काम यह है कि वो हुस्न व कुबह की वजूहात भी बताए। जाहिज़ की नज़र में ये वजूहात लफ्ज़ और वज़न की सेहत, उसलूब में शाइस्तगी, लफ्ज़ और मुहावरे के सही और बलीग इस्तेमाल से इबारत हैं। यही वो पैमाना हाय ज़ौक़ तहसीन हैं जिनसे कदीम व जदीद शोरा के कलाम को जांचा और परखा जा सकता है।
इब्ने कुतैबा। इब्ने कुतैबा ने कई किताबें तसनीफ की हैं, बिलखसूस मियारी अरबी ज़बान, अरबी सरफ नहव के कायदों और अरबी महावरों पर उसकी गहरी नज़र थी। कुरान मजीद की ज़बान के मुतनव पहलुओं पर भी उसने आलिमाना बहस की है। वो सुखन फहम और सुखन शनाश था। अरबी शायरी की तारीख और उसके सिलसिला रवायत की फहम ने उसके तनकीदी शोर पर जिलाकारी की। शेरों व शोरा और अदबुल कातिब और किताबुल मानी अल कबीर उसके इसी तनकीदी शोर की मसर है। अदबुल कातिब में अरबी ज़बान की लिसानी और अदबी मानवियत और उसकी हमागीरी को मौज़ू बहस बनाया गया। किताबुल मानी अल कबीर में मुख्तलिफ़ नौ मजामीन पर मुश्तमल अशार का इंतखाब किया है। नीज मुश्किल अशार के मानव मौजू पर बहस की है। उसका अंदाज नज़र तज़ियाती और तनकीदी है। शेर में ज़िंदगी की जो तस्वीर कशी की जाती है, शेर में जो कुछ बयान किया जाता है, इब्ने कुतैबा ने उस किताब में इसकी तफसीर पेश की है। तनकीदी नुक्ते नज़र से अशेर व शोरा ख़ास अहमियत की हामिल है। इब्ने कुतैबा ने इस किताब के मुकदमे में जिन उमूर पर बहस की है और जो तरीके नक़द अख्तियार किया, उसकी बुनियाद पर उसके तनकीदी उसूलों को मुरतब किया जा सकता है। अक्सर हर दौर में होता आया है कि मुख्तलिफ वजूहात, तासुबात, तहफ़ुज़ात की बुनियाद पर क़दामत को एक सनद के तौर पर तरजीह दी जाती है। इब्ने कुतैबा का कहना था कि महज इसलिए किसी शायर को आला नहीं करार दिया जा सकता या किसी शेर को आला नहीं करार दिया जा सकता कि उसका ताल्लुक कदीम से है। इस तरह शेर व अदब में भी तब्दीलियाँ वाक़ होती रहती हैं, लेकिन शोरा को रवायत के इल्म व एहसास की तरफ भी वो मुतवज्जह करता है कि कदीम और जदीद की तफरीक को एक तरफ तो वह हातमी सनद नहीं देता, दूसरी तरफ रवायत से इनहराफ को मायूब भी समझता है। गालिबन इससे उसकी मुराद उस साले इकदारी असासे से है जो मुख्तलिफ ज़मानों की छलनी से छन कर बाद की नस्लों तक पहुँचता है और जो जितना ज़िंदगी आमेज़ होता है उतना ही ज़िंदगी आमोज़ और सलाबत आमेज़ भी। जाहिरी दौर से लफ्ज़ और माना के रब्त और एक दूसरे पर तरजीह की बहस को मरकज़ी हैसियत हासिल रही है। माजी और माजी बईद में भी तनकीदी मबाहिस में एक अहम मसाला था और मौजूदा ज़माने में भी यह एक अहम तरीन मसले का मौजू है, मौजू बहस है। अरबी और फारसी उलमाए कदीम ने बिलुमूम लफ्ज़ को फौकियत दी। माना और मजमून का दर्जा दौम है या बराबर का? इब्ने कुतैबा ने लफ्ज़ और माना को दो इलाहदा इकाइयों से ताबीर नहीं किया और ना एक को दूसरे पर तरजीह दी, बल्कि दोनों के अपने अपने मानवी इम्तियाज के बावजूद शेर की फनी और मानवी कदर उनके एक दूसरे के इंजमाम में मुजमर है। उसने शेर की चार किस्में बताई हैं, उनमें से इसी तसव्वुर की तौसीक होती है। वो चार किस्में ये हैं। पहली किस्म वो है जिसका लफ्ज़ खूबसूरत और दिलकश है और उसका माना भी उमदा है। दूसरी किस्म वो है जिसका लफ्ज़ खूबसूरत, दिलकश और शीरीन है लेकिन कोई मानवी खूबी नहीं है। तीसरी किस्म वो है जिसका माना उमदा है लेकिन अल्फाज में खामी है। चौथी किस्म वो है जिसके अल्फाज और माने दोनों में खामियां हैं। कुतैबा इन मुअस्सरात को भी खास अहमियत देता है जिनका ताल्लुक शायर के माहौल से है, बिलखसूस फितरत के खुशगवार और नागवार मज़ाहिर इंसानी ज़हन व वजदान को भी मुतासिर करते और शेर की तरगीब देते हैं। कुतैबा का ये तसव्वुर रोमानवियों की फितरत पसंदाना तसव्वुर के पेश अज वक्त इशारे का हुक्म रखता है। कुदामा बिन जाफर। कुदामा बिन जाफर की नक़्द शेर को शायरी से मुतालिक रमूज फ़न और तनकीद शेर पर एक मुस्तनद और एतबार अंगेज तसनीफ का दर्जा हासिल है। कुदामा ने उरूज और काफिये, अल्फाज और मानी पर तफसील के साथ बहस करते हुए उनकी मेयारबंदी की कोशिश की है। अमल नक़्द के ज़ैल में तहसीन के साथ तनकीस को भी पहलू बह पहलू रखा और इस बात की वजाहत की है कि कोई शेर अच्छा या उमदा है तो क्यों कर है और अगर ख़राब या बुरा है तो उसके असबाब क्या हैं। कुदामा भी शेरों में वज़्न और काफ़िये के साथ माना को भी उसका एक लाजमी जुज़ मानता है, हत्ता कि जहाँ सनाए हुस्न ज़ाहिरी को जिला बख्शने में मुमदद होते हैं, वहीं माना की कदर से उन्हें मुनक़ता नहीं समझना चाहिए, बल्कि सनाए का बेहतरीन इस्तेमाल
داخلی معنی کو اور زیادہ چمکانے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ قدامہ نے علم شعر کی جو قسمیں بیان کی ہیں ان میں شعر کے معنی و مقصد کی فہم اور اس پر غور و فکر کو ضروری قرار دیا ہے اور اچھے اور برے شعر کے امتیازات بیان کیے ہیں۔ گزشتہ علماء نے لفظ اور معنی، وضع اور قافیہ کے مسائل پر تو خوب جرح کی، لیکن تنقید شعر سے عموماً پہلو تہی اختیار کی۔ قدامہ کا کہنا یہ ہے کہ اکثر لوگ طبع موضوع رکھتے ہیں اور قافیے کے رموز سے واقف ہوتے ہیں، اس لیے ان اسباب و متعلقات کی طرف متوجہ کرنا سب سے افضل ہے جن سے شعر کی خوب اور زشت کا ادراک ممکن ہو۔ قدامہ محض موضوع اور مقفہ شعر کو شعر نہیں کہتا، اس کا کسی مطلب پر دلالت کرنا ضروری ہے، یعنی شعر میں معنی شرط کا درجہ رکھتا ہے، لیکن معنی و مطلب کے باوجود ہر شعر اچھا نہیں ہوتا، یعنی شعر اچھا بھی ہوتا ہے اور برا بھی ہوتا ہے۔ جب یہ طے ہے کہ شاعری اچھی بھی ہوتی ہے اور خراب یا ردی بھی ہے، تو ہمارا ذہن فوراً جانچ پرکھ کی طرف مبذول ہو جاتا ہے کہ کیا ایسے اصول یا معیار ممکن یا موجود ہیں جن کی بنیاد پر ہم اچھے اور برے کی تمیز کر سکیں۔ قدامہ کی نظر میں یہ تصور واضح ہے کہ شعری تخلیق کا عمل ایک چیز ہے اور شعر کے اچھے اور برے کی تمیز کرنے کا عمل دوسری چیز ہے۔ شعر یا شاعری کے عمل کو وہ صنعت اور اسے جانچنے کے عمل کو فن نقد سے موسوم کرتا ہے۔ قدامہ لفظ اور معنی کے باہم مربوط و ملزوم قرار دینے کے باوجود حسن بیان اور حسن ادا کو اول درجے پر رکھتا ہے۔ امرؤ القیس کے شعروں کی مثال دیتے ہوئے وہ یہ واضح کرتا ہے کہ مضمون خواہ ادنا فحش اور مبتذل ہو، اس کی ادائیگی کی قدر افضل ہے۔ اس کا کہنا ہے، شعر کو صنعت اور کاریگری کے نقطۂ نظر سے پرکھنا چاہیے، کسی رسم یا ضابطے کے تحت نہیں۔ مثلاً امرؤ القیس کے ان شعروں کو اس وجہ سے عیب دار قرار دیا جاتا ہے کہ وہ فحش ہیں، حالانکہ فحش خیالی شعر کی خوبی کو ظاہر نہیں کر سکتی۔ دنیا کے کسی صناع کی صناعی مصنوع چیز کے گندا ہونے کی وجہ سے قابل عیب نہیں ہوتی۔ قدامہ کے نزدیک مضامین شعر بمنزل ہی مادہ ہیں اور شعر بمنزل ہی صورت ہے۔ شاعر کو وہ یہ تاکید کرتا ہے کہ مضمون کا پست و ادنا ہونا کوئی معنی نہیں رکھتا، اس کی خاص قدر وابستہ ہے ادائیگی کے خوشنما طریقے سے، یعنی ادائیگی اور اظہار کا عمل فنی مہارت اور کاریگرانہ دستگاہی کا مظہر ہے تو دوسری تمام چیزیں عقب میں چلی جاتی ہیں۔ مبالغے یا غلو کو بھی اسی ذیل میں رکھتا ہے۔ کسی شاعر کے یہاں اگر تضاد و تناقض کی صورت واقع ہوتی ہے تو قدامہ اسے معیوب قرار نہیں دیتا اور نہ وہ فحش و مبتذل مضمون کو خاص اہمیت دیتا ہے۔ شاعر میں قدرت کلامی کا وہ جوہر ہونا چاہیے کہ مبتذل یا غیر اخلاقی مضمون کو وہ ایسے اسلوب میں ادا کرے کہ سامع یا قاری کا ذہن زبان و بیان کے سحر میں گم ہو کر رہ جائے۔ وہ اس طرح حسن بیان کی دلربائی مضمون کی طرف توجہ سے باز رکھنے کا موجب بن جاتی ہے۔ عربی تنقید کی تاریخ میں قدامہ کا ایک اہم مقام ہے۔ قدامہ کے بعد کی عربی علماء نے بھی بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھا ہے اور اسے جا بجا حوالہ بھی دیا ہے۔ ابن رشیق القیروانی، علماء ادب کی تاریخ میں ابن رشیق القیروانی کو غیر معمولی منزلت حاصل ہے۔ ابن رشیق نے جہاں بیان و بدی، وزن و قافیہ اور بلاغت کو موضوع بحث بنایا، وہیں لفظ و معنی کے ایک دوسرے سے ربط اور اس کی معنویت پر تفصیل کے ساتھ گفتگو کی ہے۔ قدامہ نے معنی و مضمون کے مقابلے میں حسن زبان و بیان کو فوقیت دی تھی۔ ترجیح لفظ کی یہ روایت عہد جاہلیت سے چلی جا رہی ہے۔ عموماً وزن و قافیے کے عیوب، زبان اور محاورے کی صحت اور عدم صحت وغیرہ، یہ مسائل بحث کے خاص موضوع ہوا کرتے تھے۔ ابن رشیق نے بھی العمدہ میں ان پر وضاحت کے ساتھ بحث کی ہے۔ وزن شعر کا اعظم رکن ہے اور وزن اور قافیہ شعر میں شرط کا درجہ رکھتے ہیں۔ شعر کی تعریف وہ ان الفاظ میں بیان کرتا ہے کہ شعر کو مثالاً بیت سمجھو، فرش اس کا شاعر کی طبیعت ہے اور عرش حفظ و روایت یعنی اساتذہ کے کلام پر نظر ہونا، دروازہ اس کا مشق اور ممارست
और सुतून उसके इल्म व मारिफत हैं। साहिब खाना मानी है, मकान की शान मकीन से हुआ करती है, वो नहीं तो कुछ भी नहीं। औजान और कवाफी गालिब व मिसाल के मानिंद हैं, या खेमा में चौब व तनाब की जगह जिन पर खेमा तनता और खड़ा होता है। इब्न रशीक ने जिद्दत माना को शेर की एक खूबी बताने के बाद ये लिखा है कि जब शायर न मानी में कोई जिद्दत पैदा करे, न अल्फाज में खूबी व सलासत, न मजमून को ज़्यादा खुशनुमाई से बांध सके, और न औरों के नस्बत अल्फाज के इख्तसार पर कादिर हो, न माना का रुख एक तरफ से दूसरी तरफ को फेर सके, वो मजाजन शायर कहलाता है। उस पर उसको जो कुछ फजीलत है वो सिर्फ मौजूनियत कलाम की है, लेकिन मेरे नज़दीक उन कोताहियों के बावजूद वो उस फजीलत का भी मुस्तहक नहीं रहता। इब्ने खल्दून। अरबी तनकीद का नुक्ता उरूज अहद अब्बासी से वाबस्ता है। सातवीं हिजरी के बाद भी उलूम बलागत एक मुस्तकिल हवाला बने रहे, लेकिन बिलोमूम कुरान करीम और हदीस नबवी में बयान बदी के जो रमूज पिन्हा हैं उन पर बहस होती रही, जिसमें तकरार और तशरीह महज का पहलू दूसरे पहलुओं के मुकाबले में ज़्यादा हावी था। अहद अब्बासी के बाद इल्म उरूज और काफिया, इल्म मानी और बयान और इल्म बदी के मबाइस भी सरगर्म रहे। इल्म बदी पर बहस का आगाज़ बहुत बाद में हुआ। कहते हैं कि अरबी बशार बिन बुर्द से लफ्जी रियायत और बदियाना महासिन का आगाज़ हुआ। तरक्की करता हुआ इब्नुल मोतज के ज़माने में, कि अभी बहतरी ज़िंदा था, इब्नुल मोतज से वो कमाल पाया कि वही उस फ़न का इमाम कहलाया। अहद अब्बासी के बाद अरबी तनकीद भी किसी नई कदर का इजाफा नहीं कर सकी। गुज़श्ता तनकीदी मबाहिस ही बहस व तमहीस का मौजू बने रहे। इब्न खल्दून ने तनकीद के इस जमूद को तोड़ा। उसका ख़ास मौजू फलसफे तारीख था, लेकिन अपनी तसनीफ मुकदमा के छठे बाब में उसने शायरी के फ़न पर तफसील के साथ बहस की। इब्न खल्दून भी माना को लफ्ज़ के ताबे करार देते हुए कहता है, माहिरीन कलाम को नज़्म व नसर में जो खूबियाँ बरतनी पड़ती हैं या असालीब इस्तेमाल करने पड़ते हैं वह अज़ क़स्म लफ्ज़ हैं, मानी के क़स्म से नहीं। असल तो अल्फाज हैं और मानी उनके ताबे, इसीलिए नसर और नज़्म में मलका पैदा करने वाला पूरी तवज्जो अल्फाज पर लगाता है, और जाहिर है ज़बान और गोयाई का ताल्लुक अल्फाज से है न कि माना से, क्योंकि वो तो दिल में होते हैं, ज़बान व गोयाई से उन्हें कोई मतलब नहीं। फिर ये भी कि मानी कुछ ना कुछ हर एक के जहन में होते हैं, जो अपनी फिक्री ताकत के मुताबिक जाहिर कर सकता है, उसके सीखने के कुछ बाना नहीं। उनको अल्फाज का जामा पहनाना और कलाम की शक्ल देना ये अलबत्ता एक सनत है जिसकी मश्क करनी पड़ती है। इसके बाद इब्न खल्दून पानी और ज़ुरूफ़ की मिसाल उसके ज़रिए अल्फाज और मानी की बहस को आगे बढ़ाते हैं, जिसका हवाला हाली ने अपने मुकदमे में दिया है। इब्न खल्दून का इसरार महज इस अम्र पर है कि माना एक ही होते हैं, अपने हुस्न बयान से हर शख्स अपनी लियाकत और सलाहियत के मुताबिक मुख्तलिफ ज़ुरूफ की तरह अल्फाज के मुख्तलिफ सांचों में मानी को ढाल लेता है। फारसी तनकीद। अरबी शायरी में जब तकल्लुफ की लय बढ़ी और कस्ब ज़र्ब उसका मकसूद हो गया, तो उसमें हकीकी जज्बात व अफकार का रंग भी कदरे मध्यम पड़ गया। फारसी भी अपनी शेरी रवायत कायम नहीं रख सकी, न शेरी लिसान का कोई खाका तैयार था, न शेरी असनाफ़ व हयातों का कोई सिलसिला रवायात थी। अरबी ज़बान व अदब से जब उसका मुआनका हुआ, तो उसके सामने अरबों का वो मसनू शायरी कैसा सा था जिसमें शुकूह ज़बान, मबालगा और गुलू, बुलंद आहंगी और तकल्लुफात शेरी की फरावानी थी। इल्म मानी व बयान और इल्म बदी के जिन मबाहिस को अरबी तनकीद में मरकजियत हासिल थी और जिनकी उसूल साजी अहद अब्बासी में हुई थी, फारसी ज़बान ने बेचून चरा उसी को मैार के तौर पर अखज़ कर लिया। लेकिन इल्म उरूज और काफिये से मुतालिक मबाहिस में अरबी उलमा के तसव्वुरात को सनद माना गया। अमीर कैकाउस की काबूसनामा, निज़ामी उरूज की चहार मकाला, रशीदुद्दीन विद्वाद की हदायक़ुस्सहर फ़ी वक़ायक़ुश्शेर
और मोहम्मद औफी का तस्करा लुबाबुल अलबाब, मोहम्मद बिन कैस राजी की अलमुजिम फी मायर अशारिल एजाम जैसी तसनीफात फारसी तनकीद के मैलानात की भरपूर नुमाइंदगी करते हैं, लेकिन मजमू तौर पर अदबी तनकीद के मबाइस का मरकज व महवर वही मसाइल रहे जो अहद अब्बासी और बाद के ज़माने में मकबूल थे।